इसे चल, उधर को चला, उधर को चला, उधर को चलो। आगे को लेके जाओ, उधर से टर्न कर लियो। हाँ घुमा ला। एक बार ही और ला, उधर से टर्न करके घुमा ला। यहाँ बन जाना थोड़ी देर के लिए। कोई दिक्कत ना है। बांध दो। हाँ बांध, बांध यहीं बांध, मोटे कुंटे के बांध, मोटे के पूरा मोटा खूंटा उधर, उधर उस साइड बांध। यू अभी लेगी कम से कम, ले ले शायद 10 दिन भी ले ले, हफ्ते में भी है ना। हफ्ता लिया बस। हाँ इससे ज़्यादा नहीं। हाँ वही है। इसको खा खिला के कच्ची में बांध देंगे, 9-10 बजे कर देंगे तो नहीं सही रहेगा। हाँ वही कह रहा हूँ, थोड़ा सा यहाँ कच्चे में बैठ लगी सही से, वही वाली चीज़ है। 9 साढ़े 9 बजे तो कोई लेट नहीं होगा ना ना कुछ भी ना। इसे घी दिया देसी घर से ला के मैंने, अब एक दिन तो खा लिया। इसके थन में दिक्कत है, किसी ने काली मिर्च बताई अब मैंने काली मिर्च वे थोड़ी सी होगी ज़्यादा, फिर उसके बाद इसने क्या काम करा, वो घी खाया ही नहीं। घी घी हाँ घी, देसी घी, इनके ही दूध का यार। हाँ उसमें काली मिर्च लगाया। हाँ काली मिर्च लगाया थोड़ी सी, तो तीता लगा होगा नहीं। मुझे लगे मच्छर वो मक्खी है, यहाँ जंगल है ना थोड़ा सा, वो वैसी वाली डांच वाली मक्खी है, यूँ है चक्कर। चारों बगल घेरा रहता तो रात भर बाहर बंद रहता। उस थन में दम सा दिख नहीं रहा इसका, है ना, पल्ले में। इधर वाला यू, अगर हुआ तो ट्राई करके देखते, थोड़ा सा लग रहा, ज़्यादा तो ना है ना। आएगा तब पता चलेगा। पता चलेगा हाँ, पूरा तो जब भी पता चलेगा। गाय तो बहुत जोर किया, पर वो होगा थोड़ा सा, एक वो लग गई।